एक रूप है। कुछ पंडित कहते हैं कि अंतरिक्ष से ओम की आवाज आ रही है, किंतु ये सच नहीं कि अंतरिक्ष से ओम की आवाज आ रही है। अंतरिक्ष से ओम की आवाज नहीं आ रही, क्योंकि आवाज यानी ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए वायु यानी हवा की आवश्यकता पड़ती है। बिना हवा के ध्वनि ट्रैवल ही नहीं कर सकती। अगर हवा ना हो तो इंसान के कान बंद हो जाएंगे, वह बिना हवा के बहरा हो जाएगा। इसलिए अंतरिक्ष से कोई ओम की ध्वनि नहीं आ रही है, क्योंकि अंतरिक्ष में हवा ही नहीं है, तो वहां से कोई ध्वनि आना या ध्वनि गूंजना संभव नहीं। कुछ पंडित कहते हैं कि अंतरिक्ष से ओम की आवाज आ रही है, किंतु ये सच नहीं कि अंतरिक्ष से ओम की आवाज आ रही है। अंतरिक्ष से ओम की आवाज नहीं आ रही, क्योंकि आवाज यानी ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए वायु यानी हवा की आवश्यकता पड़ती है। बिना हवा के ध्वनि ट्रैवल ही नहीं कर सकती। अगर हवा ना हो तो इंसान के कान बंद हो जाएंगे, वह बिना हवा के बहरा हो जाएगा। इसलिए अंतरिक्ष से कोई ओम की ध्वनि नहीं आ रही है, क्योंकि अंतरिक्ष में हवा ही नहीं है, तो वहां से कोई ध्वनि आना या ध्वनि गूंजना संभव नहीं।